ओहो नानी भैया, कहाँ स्टंटबाजी कर रहे हो? देखो नानी भैया स्कूटी पे घूमते हुए। वाह, कितना प्यारा लग रहा है नानी भैया। चलो चलो दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, बहुत मज़ा आने वाला है। वाह, यहाँ देखो डंपर के अंदर जिराफ। हो पीछे देखो गेंडा। वाह, ओ छोटा भालू भी डंपर में घूमता हुआ। गेंडा और जिराफ के साथ छोटा भालू तीनों डंपर में घूम रहे हैं। वाह, वेरी नाइस। चलो चलो चलो, डंपर मिट्टी में से रोड पे लेके गया जिराफ को। हो, वाह, वेरी नाइस। दूसरा डंपर गेंडे वाला। चलो चलो, इस डंपर को भी लेके चलते हैं। ओ गेंडा डंपर से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है, लगता है ऊपर से ही जंप लगाएगा। वो चला डंपर गेंडे को लेके। ओहो, डंपर रोड पे आ गया है, गेंडे वाला डंपर। चलो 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 चलो, बहुत अच्छा, बहुत ही शानदार, मजा आ गया। ये देखो हमारा छोटा भालू डंपर में यहीं रह गया। चलो इसको भी लेके चलते हैं उन जिराफ और गेंडे के पास। चलो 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 जल्दी, कहीं उनकी ट्रक चली ना जाए। हो, वो देखो छोटा भालू भी आ गया उनके साथ, सब साथ में हो गए। वेरी नाइस। ओ देखो यहाँ पे कितने सारे फ्रूट्स, पाइनएप्पल, एप्पल, कीवी, वाटरमेलन, लेमन, बनाना और ग्रेप्स। कितने सारे फ्रूट्स हैं यहाँ, मज़ा आ गया। ओ यहाँ देखो हमारी छोटी कार्स। सबसे पहली कार में हमारे घर की चाबियाँ। ये देखो लिटिल टाइगर तोप वाली जीप में। ओ यहाँ देखो दो पुलिस वाले। जय हिंद सर, चलो निकलो यहाँ से, जल्दी निकलो, पुलिस वालों से दूर रहो। ओ बस देखो ऊपर की तार बना हुआ बड़ा वाइट ट्रक, इसमें बहुत सारे नंबर्स भरे हुए हैं। वेरी नाइस, इतने सारे खिलौने, मज़ा आ गया। ओ यहाँ देखो रोटी बनाने का बैलन चल गोटा, रोटी बनेगी इस पे। वाह, इसमें बनेगा खाना, दाल फ्राई करेंगे इसमें तो। ओ ये क्या, कप के अंदर मिट्टी, प्लेट में भी मिट्टी, लगता है यहाँ आंधी आई थी कल रात को। और ये हमारा गैस, इसको जलाएंगे, खाना बनाएंगे। वाह, ये बास्केट सब्जियों की, ये रेड वाली बास्केट, इसको लेके मार्केट जाऊंगा, सब्जी से भर के इसको लेके आऊंगा। वाह, कितने अच्छे प्यारे खिलौने हैं। ओह उधर तो देखो जेसीबी वाले भैया को पहाड़ी पर मिट्टी का काम करते हुए, पहाड़ी से मिट्टी को खोद रहे हैं। वाह, ओहो इधर तो देखो बुलडोज़र बाबा, ये भी इस पहाड़ी पे काम करते हुए मिट्टी को खोद रहे हैं। दो दो ट्रैक्टर, इधर तो देखो, वाह कितने अच्छे लग रहे हैं। वेरी नाइस, मज़ा आ गया दोस्तों। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को भी सब्सक्राइब करो, जल्दी सब्सक्राइब करो। चलो ट्रैक्टर को लेके चलते हैं पहाड़ी की ओर। और ये ट्रैक्टर जाएगा दूसरी पहाड़ी की ओर। चलो ट्रैक्टर भैया लेके चलो। दोनों ट्रैक्टर चले गए हैं पहाड़ी की तरफ। अब ट्रैक्टर को मिट्टी से भरेंगे, बड़ा मज़ा आएगा, देखना दोस्तों। बुलडोज़र बाबा चलाओ बुलडोज़र, और मिट्टी से भर दो ट्रैक्टर की ट्रॉली को। वो देखो, वाह मज़ा आ गया, कितना अच्छा भर रहा है बुलडोज़र। ओहो देखो बुलडोज़र मिट्टी भरता हुआ ट्रैक्टर के अंदर। आज तो इसको फुल भर देंगे ट्रॉली को।
बड़ा मज़ा आने वाला है दोस्तों इस वीडियो में। ये देखो बुलडोज़र बाबा ने कमाल कर दिया। पूरी की पूरी ट्रैक्टर की ट्रॉली मिट्टी से भर दी। चलो चलो और भरो। वाह वेरी नाइस। ओहो हो देखो कमाल बुलडोज़र बाबा का। पूरा ट्रैक्टर का ट्रॉली भर दिया इन्होंने तो। वाह वेरी नाइस। ओहो हो देखो बुलडोज़र बाबा का कमाल। पूरी ट्रैक्टर की ट्रॉली हो चुकी है फुल। अभी भी नहीं रुक रहे हैं। और कितना भरोगे? बस करो भैया। ट्रॉली हो गई है फुल। अब बिल्कुल भी जगह नहीं है इसके अंदर। चलो इस ट्रैक्टर को अब यहाँ से निकालते हैं। बहुत ज़्यादा भर दिया बुलडोज़र बाबा ने इस ट्रैक्टर को। वाह चलो चलो जल्दी ट्रैक्टर को लगाओ। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करो, जल्दी लाइक करो। हो देखो हमारा दूसरा ट्रैक्टर वो जाएगा उस पहाड़ी पर। यहाँ पे जेसीबी वाले भैया कर रहे हैं काम। उनको बोलते हैं इस ट्रैक्टर को भर दो जल्दी से। चलो जेसीबी वाले भैया काम स्टार्ट करो। इस ट्रैक्टर की ट्रॉली में मिट्टी भर दो। लगता है डाला थोड़ा सही नहीं है, हमें ही हेल्प करनी पड़ेगी। ओ जेसीबी भरती हुई ट्रैक्टर को देखो दोस्तों, कमाल हो गया यहाँ तो। इतना जल्दी जल्दी हो रहा है काम। ओ देखो जेसीबी ने भरा मिट्टी को और डाला सीधा ट्रैक्टर की ट्रॉली में। हुर्रे देखो कमाल हो गया यहाँ। इतना जल्दी ट्रैक्टर भर गया। चलो जेसीबी को साइड में करते हैं, डाले को भी सही करवाना पड़ेगा। चलो ट्रैक्टर को निकालो। यहाँ कहाँ गए ट्रैक्टर वाले भैया? चलो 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 ट्रैक्टर वाले भैया यहाँ पे लगा दो दोनों साथ में। हो देखो हमारे दोनों ट्रैक्टर मिट्टी से भर गए फुल। वेरी नाइस। मज़ा आ गया दोस्तों। देखा कमाल बुलडोज़र बाबा और जेसीबी वाले भैया का। इतने जल्दी दोनों ट्रैक्टर को फुल भर दिया। वाह वेरी नाइस। चलो ट्रैक्टर को अब लेके चलते हैं। यहाँ से निकालो मिट्टी में से। दूसरा ट्रैक्टर कहाँ है? इसको भी निकालो मिट्टी में से। चलो दोनों ट्रैक्टर गए यहाँ पे। हो मज़ा आ गया दोस्तों। वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। टाटा बाय बाय।